ஸ்ரீல ஸ்ரீ சத்யஞான மகாதேவ தேசிக சுவாமிகள் அவர்களை தொடர்ந்து குன்றக்குடி ஆதீனம் ஸ்ரீல ஸ்ரீ பொன்னம்பல தேசிக சுவாமிகள் அவர்கள் புஷ்பம் சமர்ப்பிப்பார்கள். माननीय प्रधानमंत्री ने देशपिता महात्मा गांधी जी की प्रतिमा की ओर बढ़ रहे हैं और पुष्पांजलि अर्पित कर रहे हैं। தொடர்ந்து குன்றக்குடி ஆதீனம் ஸ்ரீலஸ்ரீ பொன்னம்பல தேசிக சுவாமிகள் அவர்களை அழைக்கிறோம். அவர்களையும் தொடர்ந்து பேரூர் ஆதீனம் ஸ்ரீலஸ்ரீ சாந்தலிங்க மருதாச்சல அடிகளார் அவர்களை அழைக்கிறோம். माननीय प्रधानमंत्री மயிலம் பொம்மபுரம் சமயத்தில் துழாவூர் ஆதீனம் ஸ்ரீல ஸ்ரீ ஞான பிரகாச தேசிக சுவாமிகள் உமை பாதரக்குடி ஆதீனம் ஸ்ரீல ஸ்ரீ ரவீந்திர சுவாமிகள் கௌமார ஆதீனம் ஸ்ரீல ஸ்ரீ குமரகுருபர சுவாமிகள் அவர்கள் போதம் தருவது நீரே. माननीय प्रधानमंत्री को स्वागत करते हैं. ஆதீனகர்த்தர்கள் மூன்று மூன்று பேராக வந்து புஷ்பாஞ்சலி செய்யலாம். பழனி சாது சுவாமி ஆதீனம் ஸ்ரீல ஸ்ரீ சாது சண்முக அடிகளார் அவர்கள் காமாட்சிபுரி ஆதீனம் ஸ்ரீல ஸ்ரீ சிவலிங்கேஸ்வர சுவாமிகள் அவர்கள் சிவபுர ஆதீனம் ஸ்ரீல ஸ்ரீ திருநாவுக்கரசு தேசிக சுவாமிகள் திருப்பாதிரி புலியூர் ஆதீனம் ஸ்ரீல ஸ்ரீ ஞானியார் ஞானசேகர சுவாமிகள் கோவிலூர் ஆதீனம் ஸ்ரீல ஸ்ரீ நாராயணன் சுவாமிகள் அவினாஷி ஆதீனம் ஸ்ரீல ஸ்ரீ காமாட்சிதாச சுவாமிகள் திருமுதுகுன்ற ஆதீனம் ஸ்ரீல ஸ்ரீ ரத்னவேலாயுத சிவபிரகாச சுவாமிகள் பழனி போகர் ஆதீனம் ஸ்ரீல ஸ்ரீ புலிப்பாணி பாத்திர சுவாமிகள் திருப்பனந்தாள் காசி ஆதீனம் ஸ்ரீல ஸ்ரீ சபாபதி தம்பிரான் சுவாமிகள் துஞ்சலும் துஞ்சலிலாத போது. माननीय प्रधानमंत्री अभी संकल्प ले रहे हैं. अथ देवता प्रार्थना नमः शिवाभ्यां नव यौवनाभ्यां परस्वराश्लिष्ट वपुर्धराभ्यां नगेन्द्र कन्या वृषभेदनाभ्यां नमो नमः शंकर पार्वतीभ्यां गंगा तरंग रमणीय जटाकलापम् नेहरू को सिंगोल पेंट किया. ओ घटना का पुनरावर्तन अभी त्रिवावड़दुरई आदीनम वही सिंगोल माननीय प्रधानमंत्री का के पास सौंप देंगे. पांच आदीनम्स उनसे शामिल होंगे और सिंगोल को माननीय प्रधानमंत्री से पेश करें. त्रिवावड़दुरई आदीनम धर्मपुरम आदीनम
மதுரை ஆதீனம், குன்றக்குடி ஆதீனம், பேரூர் ஆதீனம், ஓர் வேளாக்குறிச்சி ஆதீனம். கோளறுபதிகம் சாத்வீன் சதக் மே ரஹா சந்த் ஏவம் மகாத்மா த்ரிஞான சம்பந்தர் சே லிகா கயா ஸ்தோத்ர ஹே. ஸ்ரீல ஸ்ரீ குருமகா சன்னிதானங்களை அவரவர்கள் இருக்கைகளுக்கு சென்று அமருமாறு அன்போடு வேண்டுகிறோம். தோழி பங்கள் விடமுண்டகள் திங்கள் கங்கை முடி மேல. மாநனிய பிரதான மந்திரி உளமே பூவ செங்கோல் கே சாத் ஸ்வயம் பிரதக்ஷிணா கர் ரஹே ஹே. புதன் வியாழன் சனி பாம்பிரள் மாநனிய பிரதான மந்திரி ஆப் அப்னே ஆசீர்வாத் கே லியே செங்கோல் தி ஆதீனோ கே பாஸ் லே ரஹே ஹே. के अंदर जाने वाले औपचारिक जुलूस अभी शुरू होता है.
तो बेहद महत्वपूर्ण क्षण, ऐतिहासिक क्षण ये क्षण दर्ज हो रहे हैं स्वर्णिम अक्षरों में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वैदिक मंत्रोच्चार के साथ, पूरे विधि विधान के साथ, सिंगोल का पूजा अर्चन, आदिनम का आशीर्वाद और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सिंगोल को ले जाते हुए, जो कि प्रतीक है न्याय का, जो प्रतीक है सत्ता में, शासन में कर्तव्य परायणता का, जो प्रतीक है सत्य निष्ठा का, और उसी प्रतीक को हाथ में लिए हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, जिसे तमिल आदिनम ने सौंपा प्रधानमंत्री को, एक कर्तव्य के रक्षक के रूप में, कर्तव्य निष्ठा के रूप में, सत्य के रूप में, कल्याणकारी शासन के रूप में सिंगोल, जिसका पूजा अर्चन किया गया पूरे वैदिक मंत्रोच्चार के साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। और ये क्षण अनुपम इसलिए भी हैं क्योंकि ये हमारे ऐतिहासिक सांस्कृतिक विरासत और आधुनिकता के संगम को अपने आप में समेटे हुए हैं। तो भारतीय संसद गौरवशाली अतीत மாதிரி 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 ம
ஆட்சி மாற்றத்தின் அடையாளமாக வழங்கப்பட்ட தமிழகத்தின் காவிரி கரையிலிருந்து நிலைநிறுத்தப்பட்டிருக்கிறது. அரகர மகாதேவர் ஆதீன கர்த்தர்கள் ஒவ்வொருவரும் தனித்தனியாக வணக்கம் செலுத்திக் கொண்டிருக்கிறார்கள். சிற்றம்பலம் ஹரஹர மகாதேவாக்கும் இறைவா போற்றி. செங்கோலை அதற்கான இடத்தில் நிலைநிறுத்தி அதற்கு மரியாதை बनकर बिल्कुल तैयार है, बस प्रतीक्षा है यशस्वी प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी के हाथों उसके लोकार्पण की। और वो वक्त आ गया है जिसका हम सभी को इंतज़ार था। और हमारे बीच माननीय प्रधानमंत्री जी और माननीय लोकसभा अध्यक्ष जी पंडाल क्षेत्र में आ चुके हैं। सादर नमन, अभिनंदन, शत शत वंदन। वो घड़ी आ गई है जिसका हम सभी को इंतजार था। माननीय प्रधानमंत्री जी से सादर अनुरोध कि वे अपने शुभ कर कमलों द्वारा संसद के नव निर्मित भवन का लोकार्पण कर देश को समर्पित करें।
मेरा गर्व। जो पानी से नहाते हैं वो सिर्फ लिबास बदलते हैं, जो पसीने से नहाते हैं वो ही इतिहास बदलते हैं। जिन्होंने नया इतिहास रचा वो श्रमजीवी भाई आज यहाँ मौजूद हैं, और प्रधानमंत्री जी से सादर अनुरोध कि उनका अभिनंदन करें। सत्य रंजन दास जो सुंदरवन वेस्ट से हैं, इन्होंने यहाँ श्रमिकों के लिए भोजन और जल की व्यवस्था की। भाई राम मुर्मू जी झारखंड से हैं, पूरे कार्यकाल में इन्होंने स्वच्छता अभियान चलाए रखा। एजाज अहमद साहब सुपरवाइजर भी हैं और स्टेयरकेस के माहिर हैं। पुरंजन दलाई जी उड़ीसा के चांदीपुर से हैं, सेवा धर्मों को हमेशा अपने जीवन में मानते हैं, और साथ ही साथ इन्होंने पूरे क्षेत्र में सभी के लिए चाय और पानी की व्यवस्था की। किशन लाल जी बाड़मेर राजस्थान से हैं, विनियर लॉबी डिजाइन के माहिर हैं किशन लाल जी। देवलाल सुथार जी वडोदरा से हैं, सेंटर फॉयर में सीलिंग ब्रॉस फिटिंग का काम इन्हीं के हाथों हुआ है। अनिल कुमार यादव जी बिहार से हैं, भवन की बाहरी दीवारों पर सैंडस्टोन लगाने का काम इन्होंने ही किया है। पूर्वोत्तर से हैं सुब्रता सूत्रधार, बंबू फ्लोरिंग का काम इनकी पहचान है। मुजफ्फर खान साहब झारखंड से हैं, ये मैकेनिक हैं, साइट पर किसी भी मशीन में कोई भी खराबी आई तो रिपेयर का काम इन्हीं के हाथों हुआ। धर्मेंद्र जी मूलतः दिल्ली से हैं, 2 वर्षों से ज्यादा हो गया इन्हें यहाँ सेवाएं देते हुए, ब्रास पर गैस वेल्डिंग का काम इन्हीं के हाथों हुआ है। और भोले की नगरी बनारस से आनंद विश्वकर्मा जी, इन्होंने दोनों चैम्बर्स की सीलिंग और कुर्सियों का काम संभाला है, इनके नाम में ही विश्वकर्मा आता है। बहुत बहुत धन्यवाद, नमन शत शत वंदन। मान्यवर अब इस प्रांगण में 12 संप्रदाय के 12 प्रतिनिधि गुरुओं के द्वारा सर्वधर्म प्रार्थना की जाएगी। ये प्रार्थनाएं हमारी साझी मानवता परंपरा और आपसी सम्मान के महत्व के शक्तिशाली अनुस्मारक के रूप में काम करती है। ये वसुदेव कुटुंबकम को दर्शाती है, वे सांप्रदायिक या धार्मिक सीमाओं को पार करते हैं, उन सामान्य मूल्यों और आकांक्षाओं पर जोर देते हैं जो हमें एक राष्ट्र भारत के रूप में बांधते हैं। ये प्रार्थनाएं एकजुट करने वाली शक्ति के रूप में काम करती है। परमादरणीय प्रधानमंत्री जी और माननीय लोकसभा अध्यक्ष जी से सादर अनुरोध कि हम सभी के साथ संपूर्ण मानवता के कल्याण हेतु की जा रही इस प्रार्थना सभा में सम्मिलित हों। नमो
तस भगवतो अरहतो सम्मासंबुद्धस कंगे तुझे नेजो ने तवा थमचे पाबे छिरे थमबे छुने तुंजे गौतम देला छा छेलो गौतम देला छा गौतम देला छा छेलो ओम नमो मंगावते अपरिमित अरिज्ञान सुबिनिचिता तेंजो रंजाया तदंगदाया अरहते सम्या संविदाया तेथा ओम पुनाये पुनाये महापुनाये अपरिमिता पुनाया अपरिमिता पुनाया ज्ञान सवरो सिद्धि संगर परिशुनि धर्मने गंगर सम्यगत सुवभिषि महानाया परि वरि ये सो चोचुन चुबेतम संये जन्य नन्या दाला गुजो सोलो चिसि नगे थाला न्यमे सुन्जे गे खना न्यांगले देबे साला मजा गे बदो यवलन तेमर चिरा दया कुसों दुगे तें दे न लसा दां चुना मेदा लुगे निबे मजि तेमर जो तेमर जुन सिंजे रुदे पादो में ओम सुप्रति दाम बेंजार ये सो ओम ये दर मा हेतु बा मा बहेत देखें दला गदो हेवा दे दे जनो निरोध अयम मति मा समाना ये सो आ जिदन मे तो थे बा मे तुमे जे वा मा लु जों दे मे दो जो बा नम ये जो सा ये जे बा मे ला छा लो जिदया बे यो मे ने चे यदि घर को यहोवा ना बनाए तो उसके बनाने वालों का परिश्रम व्यर्थ होगा। यदि नगर की रक्षा यहोवा ना करे तो रखवाले का जागना व्यर्थ ही होगा। तुमने से ऐसा कौन है कि गढ़ बनाना चाहता हो और पहले बैठकर खर्च ना जोड़े कि पूरा करने की विसात मेरे पास है कि नहीं। कहीं ऐसा ना हो कि जब नेम डाल कर तैयार ना कर सके तो सब देखने वालों ये कहकर उसे ठट्ठा में उड़ाने लगेंगे कि यह मनुष्य बनाने तो लगा पर तैयार ना कर सका। या कौन ऐसा राज्य है कि जो दूसरे राज्य के युद्ध करने जाता हो और पहले बैठकर विचार ना करे कर ले कि जो 20,000 लेकर मुझ पर आता है क्या मैं 10,000 लेकर उसका सामना कर सकूंगा। तब सुलेमान इज़राइल की पूरी सभा में देखते यहोवा की बेदी के सामने खड़ा हुआ और अपने हाथ स्वर्ग की ओर फैलाकर कहा, हे यहोवा, हे इज़राइल के परमेश्वर, तेरे समान तो ऊपर स्वर्ग में और आज नीचे पृथ्वी पर कोई ईश्वर है। तेरे जो दास अपने संपूर्ण मन में से अपने कि तेरे सन्मुख जानकर चलते हैं उनके लिए तू अपनी वाचा पूरी करता है और करुणा करता रहता है। जो वचन तूने मेरे पिता दाऊद को दिया था उसका तो तूने पालन किया है। जैसा तूने अपने मुंह से कहा था वैसा ही अपने हाथ से उसे पूरा किया है जैसा आज है। आइए प्रार्थना करें। पिता परमेश्वर, हम आपका हृदय से धन्यवाद करते हैं इस नई संसद की इमारत के लिए जो आपकी आत्मा के द्वारा
प्रभु आज पूरी हुई है। हम आपका हृदय से धन्यवाद करते हैं। हमारे देश के राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और तमाम सांसद प्रभु जो यहाँ पर विचार विमर्श करके इस देश को चलाएंगे, हमारी विनती है कि आपकी वितरात्मा यहाँ सदा वास करे, कि प्रभु आपके द्वारा जो कुछ भी आपने संभव किया है, हमारे इस तमाम इमारत को बनाने वालों पर आपकी आशीष हो। और जिस मकसद के लिए प्रभु ये कार्य हुआ है, ये इमारत खड़ी हुई है, वो पूरा हो, कि यहाँ से न्याय हो, कि यहाँ से लोगों को आशीष मिले, कि यहाँ से जनता का भला हो। आपके पवित्र हाथों में एक बार फिर से संपूर्ण कार्यवाही को सौंपते हैं और हम इस दुआ को मांगते हैं आप ही के प्यारे बेटे हमारे खुदाबंद यीशु मसीह के पाक पवित्र रहीम और मीठे नाम से, आमीन। बना में खुदा जन्म से नहीं कर्म से महान बनता है, इसलिए तू श्रेष्ठ कर्म कर। अप्पा कत्ता विकत्ता है, दुहानी है सुहानी है, अप्पा मित्तम अमित्तम चे दुपट्टी है सुपट्टी है। भगवान महावीर कहते हैं, जो सहसम सहसानम संगाम है दुजे जिने एकम जिने जे अप्पानम ऐस से परमोहजो। भगवान महावीर कहते हैं, सदा कम्मुनो बम्मुनो होई, कम्मुनो होई खत्तियो, वैसो कम्मुनो होई, सुद्धो होई कम्मुनो। मैं इस अवसर पर संपूर्ण जैन समाज की ओर से, श्वेतांबर दिगंबर स्थानकवासी डेरावासी तेरापंथी की ओर से माननीय प्रधानमंत्री जी को बहुत बहुत शुभकामनाएं बधाई देते हुए अभिनंदन करना चाहता हूं कि उन्होंने धर्म दंड को, राजदंड को, सुंगेल को उसके उचित स्थान पर, ऐतिहासिक स्थान पर प्रस्थापित किया। संपूर्ण जैन समाज की ओर से बहुत बहुत आभार अभिनंदन। بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان سوہی محلا پنجواں سوکھ محل جا کے اونچ دوارے तामे वासे भगत प्यारे सुख महल जाके ऊंच द्वारे तामे वासे भगत प्यारे सहज कथा प्रभ की अति मीठी विरले काहो नेत्रों डीठी सहज कथा प्रभ की अति मीठी
विरले काहू ने त्रोंडिठी रहाओ तह गीत नाद अघारे संगा उहा संत करे हर रंगा तह गीत नाद अखारे संगा उहा संत करे हर रंगा तह मरण न जीवन सोग न हरखा साच नाम की अमृत बरखा तह मरण न जीवन सोग न हरखा साच नाम की अमृत बरखा गुज कथाए गुरते जानी नानक बोले हर हर बाणी गुज कथाए गुरते जानी नानक बोले हर हर बाणी। वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। संपूर्ण जैन समाज की ओर से भारत की धरती को नमन करती हूँ। रमो जिनाड़म जय जिनेन्द्र। माननीय प्रधानमंत्री जी के सानिध्य में नवीन संसद भवन के भव्य उद्घाटन समारोह के पावन अवसर पर प्राकृत भाषा संस्कृत में जैन प्रार्थना। पूज्या उपाध्याय का श्री सिद्धांत सुपाठ का मुनिवरा रत्नत्रयाराधिका पंचैते परमेष्ठिनः प्रतिदिनं कुर्वन्तु ते मंगलम् कुर्वन्तु नो मंगलम् यदि ये चैतन्ये मुकुरैव भावाशिदचितः समं भान्ति द्रव्य शासनम। भगवान महावीर के 2550वें निर्माणोत्सव पर सभी देशवासियों के मन में अहिंसा की भावना हो। अहिंसा परमो धर्म की जय। जैनम जयतु शासनम। नानक नाम चढ़ दी कला तेरे पाणे सरबत दा भला नानक नाम चढ़दी कला तेरे पाड़े सरबत दा भला जिसते होवे तेरी कृपा जिसते होवे तेरी कृपा उस दे सिर तो टले भला नानक नाम चढ़दी कला तेरे पाड़े सरबत दा भला विसर गई सब तात पराई
जब ते साध संगत मोहे पाई ना को वैरी नहीं बिगाला सगल संग हमको बन आई जो प्रभ की नो सो पल मान्यो एक सुमत साधु ते पाई जो प्रभ की नो सो पल मान्यो ए सुमत साधु ते पाई सब मेरा बुरया प्रभ एक पेक पेक नानक बिगसाई नानक नाम चढ़दी कला तेरे पाणे सरबत दा भला नानक नाम चढ़दी कला तेरे पाणे सरबत दा भला जिसते होवे तेरी कृपा जिसते होवे तेरी कृपा सदे सिर तो टले भला नानक नाम चढ़दी कला तेरे पाणे सरबत दा भला नानक नाम चढ़दी कला तेरे पाणे सरबत दा भला वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह महतः राष्ट्रस्य भारतस्य नूतन संसद भवनस्य उद्घाटनावसरे अस्मिन् ऐतिहासिके शुभावसरे श्रीमद्भगवद्गीतायाः ज्ञान विज्ञान योग इति सप्तमाध्यायस्य सप्त श्लोकानां पाठः प्रस्तुयते श्री भगवानुवाच मय्यासक्तमना पार्थ योगं युञ्जन् मदाश्रयः असंशयं समग्रं मां यथाज्ञास्यसि तच्छृणु ज्ञानं तेहं सविज्ञानमिदं वक्षाम्यशेषतः यज्ञात्वानेह भूयोन्यद् ज्ञातव्यमवशिष्यते मनुष्याणां सहस्रेषु कश्चित् यतति सिद्धये यततामपि सिद्धानां कश्चिन्मां वेत्ति तत्त्वतः भूमिरापो नलो वायुः खं मनो बुद्धिरेव च अहंकार इति यं मे भिन्ना प्रकृतिरष्टधा अपरेयमितस्त्वन्यां प्रकृतिं विद्धि मे परां जीवभूतां महाबाहो ययेदं धार्यते जगत् एतद्योनीनि भूतानि सर्वाण्युपधारय अहं कृष्णस्य जगतः प्रभवः प्रलयस्तथा मत्तः परतरं नान्यत् किञ्चिदस्ति धनञ्जय मयि सर्वमिदं प्रोतं सूत्रे मणिगणायिव ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते ओम शांति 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 सविता देव अमंगल जो उसको हमसे दूर करो जो कुछ मंगल है उससे तुम हम सबको भरपूर करो ओम शांति शांति शांति
तो देश को मिल गया है नया संसद भवन, जो प्रतीक है हमारे स्वाभिमान का, हमारी आन बान शान का, आजादी के अमृत काल में आत्मनिर्भर भारत का, सभी के लिए शासन के न्याय का। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राष्ट्र को समर्पित किया नया संसद भवन, लोकतंत्र का मंदिर, आकांक्षाओं का प्रतीक और आत्मनिर्भर भारत की एक बड़ी परिकल्पना जो जमीन पर उतरती दिखाई दी आज। प्रधानमंत्री ने इसमें सेंगोल को भी स्थापित किया, जो कि अपने आप में न्याय का, कर्तव्य निष्ठा का प्रतीक है, जो बताता है सभी के लिए न्याय शासन सुनिश्चित करे। बिल्कुल भव्य, दिव्य, अद्भुत, अलौकिक, अकल्पनीय, अविस्मरणीय, शायद शब्द कम पड़ रहे हैं जिस तरह से ये उद्घाटन समारोह हुआ है। और बेहद कम सीमित समय में ये पूरा जो निर्माण कार्य संपन्न हुआ है, बहुत ही भावुक कर देने वाले ये पल हैं। तो दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है भारत, और आज उसके एक नए मंदिर का निर्माण हुआ है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नए संसद भवन की इमारत को 140 करोड़ भारतवासियों को समर्पित किया है। भारत के जीवंत लोकतंत्र को एक नई ऊंचाइयों पर ले जाने में एक बड़ी भूमिका निभाएगा। ये नए और मजबूत भारत की तस्वीर है। ये वैश्विक गुरु भारत की एक नई पहचान है। नया संसद नए और बुलंद भारत की प्रतीक है। आधुनिकता से लेकर संस्कृति का एक बेहतरीन संगम है। सभी भारतवासियों की आकांक्षाओं का ये प्रतीक है। बेहद भव्य और अद्भुत रहा यह पूरा कार्यक्रम। बेहद भावुक कर देने वाले ये क्षण है। एक इतिहास के साक्षी बने हैं इस वक्त हम सभी। तो किस तरह से देश के विकास पथ को और सुदृढ़ करेगा लोकतंत्र का ये मंदिर,